चुनमुन चिड़िया और भैरा कौवा। एक हरे भरे जंगल के किनारे एक बड़ा बरगद का पेड़ था। उसी पेड़ पर रहती थी चुनमुन नाम की एक चंचल और होशियार चिड़िया। उसकी मीठी चहचहाहट से पूरा जंगल गूंजता रहता। वहीं पास ही उसी पेड़ पर रहता था भैरा कौवा, जो थोड़ा सा घमंडी और शरारती था। चुनमुन हर सुबह सूरज उगने से पहले उठती, अपने बच्चों के लिए दाना लाती और फिर जंगल की चहल पहल में मग्न हो जाती। भैरा कौवा उससे उलट था। वह दूसरों के घोंसले से दाना चुराता और पूरे दिन पेड़ की डाली पर बैठा ऊँघता रहता। एक दिन की बात है, जंगल में सूखा पड़ गया। न तो तालाब में पानी बचा था और न ही जमीन पर दाना। सभी पक्षी परेशान थे। चुनमुन ने सोचा, अगर मैं मेहनत करूं और दाना जमा करूं, तो बुरे वक्त में मेरे बच्चों को भूखा नहीं रहना पड़ेगा। वह रोज सुबह उड़ती, दूर दूर तक जाती और छोटे छोटे दाने लाकर अपने घोंसले में जमा करती। वही भैरा कौवा हंसते हुए कहता, क्या फायदा इतनी मेहनत का? जब भूख लगेगी, किसी और का दाना चुरा लूंगा। दिन बीतते गए, सूखा और भी बढ़ता गया। अब जंगल में खाना मिलना लगभग नामुमकिन हो गया था। चुनमुन के पास पहले से जमा किया हुआ थोड़ा बहुत दाना था, जिससे वह अपने बच्चों को खिला रही थी। लेकिन भैरा अब भूख से परेशान था। एक दिन वह चुनमुन के घोंसले के पास आया और बोला, चुनमुन बहन, कुछ दाना दे दो, बहुत भूखा हूँ। चुनमुन ने उसकी तरफ देखा। उसे याद आया कि कैसे भैरा उसका मजाक उड़ाता था, लेकिन फिर उसने सोचा, अगर मैं भी उसकी तरह स्वार्थी बन जाऊं, तो मुझमें और उसमें क्या फर्क रह जाएगा। उसने मुस्कुराते हुए कुछ दाने उसकी ओर बहा दिए और कहा, भूख में कोई दुश्मन नहीं होता भैरा, ये लो, खा लो। भैरा शर्मिंदा हो गया। उसने पहली बार किसी के सामने सिर झुकाया और बोला, तुम सच में महान हो चुनमुन। आज से मैं भी मेहनत करूंगा, किसी का हक नहीं छीनूंगा। इसके बाद भैरा कौवा बदल गया। वह हर सुबह चुनमुन के साथ उड़ता, दाना खोजता और जरूरतमंदों की मदद करता। जंगल के बाकी पक्षी भी प्रेरित हुए और धीरे धीरे पूरा जंगल फिर से खुशहाल हो गया। सीख, इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता और विपत्ति में दया और सहयोग सबसे बड़ा धर्म होता है।